चलो जी फाइनली तुम्हारा भाई निकल चुका है और साउंड सुनो गाड़ी का भाई साउंड। तो दोस्तों चलो अब भैया पीछे करता हूँ। क्या ही बात है। सिग्नल तोड़ के जा रहा, आमी का चालान कटेगा। आमी का चालान कटेगा। हाँ तेरा चालान कटवाएगा, सिग्नल तोड़ा, एक चालान आ गया होगा। एक चालान आ गया होगा। तो दोस्तों ये है न्यू मार्केट की सुंदर सुशील वाली जगह। इधर कहाँ जाना है? अच्छा इधर जाना है क्या जी? हाँ हाँ इधर ही जाना। मैं लगा उधर वापस से घूम के तो नहीं जा रहे। चलो ये देखो ये लोग बंद नहीं कर रहे हैं। चलो जी फाइनली तुम्हारा भाई निकल चुका है और साउंड सुनो गाड़ी का भाई साउंड क्या ही प्यारा आ रहा है।